आज सुबह ये पानी लेकर मैं चल दिया छत पर। ऊपर आकर मैंने पहले सारे पर्दे उठा दिए और जब पेट हाउस के अंदर आया तो मुझे यहाँ एक अंडा देखने को मिला, जो कि हमारे इन्हीं कबूतरों में से किसी ने दिया है। पर ये हल्का सा क्रैक हो चुका था तो मैंने इसे बाहर निकाल दिया और ये नया कबूतर भी हमारे पास आ चुका है, जिसके बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। अभी मैं इसे पकड़कर दिखा ही रहा था कि इतने में ये पट्ठा जो कि कल को हम लेकर आए थे वो लॉफ्ट से निकल गया और सामने वाली छत पर बैठ गया। तो मैंने जल्दी से कुछ कबूतर निकालकर उसे बैठाने की कोशिश की, पर वो तो आने का नाम ही नहीं ले रहा था। तो कुछ कबूतर जाल में छोड़कर मैं बजिस